الحمد لله رب العالمين ولا عاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين وقال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم إن الله تبارك وتعالى بعثني كافة للناس رحمة فأدوا عني أو كما قال عليه الصلاة والسلام میرے محترم پیارے بھائیو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس امت پر بہت بڑا عظیم بوجھ ڈالا ہے بہت بڑی محنت کا بوجھ جس بوجھ کو اٹھانے کے لیے آسمان و زمین نے انکار کر دیا لیکن اس امت نے اس بوجھ کو لے لیا اِنَّا عَرَضْنَا الْأَمَانَةَ عَلَى السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَالْجِبَالِ فَأَبَيْنَ أَن يَحْمِلْنَهَا وَأَشْفَقْنَ مِنْهَا وَحَمَلَهَا الْإِنسَانُ اللہ تبارک و تعالیٰ نے توحید کی امانت کو، رسالت کی امانت کو، دین کی محنت کی امانت کو، قرآن کی امانت کو اللہ تعالیٰ نے آسمانوں کے سامنے پیش کیا، زمین کے سامنے پیش کیا، پہاڑوں کے سامنے پیش کیا۔ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بڑی بڑی مخلوقات ہیں، ان مخلوقات نے اس ذمہ داری کو اٹھانے سے انکار کر دیا کہ ہمارے بس کا نہیں۔ فَأَبَيْنَ أَن يَحْمِلْنَهَا وَأَشْفَقْنَ مِنْهَا وَحَمَلَهَا الْإِنسَانُ إِنَّهُ كَانَ ظَلُومًا جَهُولًا کہ انسان نے پوری کی پوری امانت کو اٹھا لیا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی ذمہ داری کو ہم پورا کریں گے۔ انسان نادان بھی ہے، اب اتنی بڑی امانت اللہ تعالیٰ نے ہمیں دی ہے اور اس امانت کی بنیاد پر اللہ نے قرآن کریم میں ہماری تعریف فرمائی ہے، تعریف فرمائی ہے کنتم خیر امت، کہ تم بہترین امت ہو۔ ایک انسان کسی انسان کی تعریف کرتا ہے، تعریف کرنے والا جیسا انسان ہوتا ہے ایسا اس کا مقام بڑھتا ہے۔ ایک باپ تعریف کرے، ایک پڑوسی تعریف کرے، ایک گاؤں کا سرپنچ تعریف کرے، ایک گاؤں کا سیاست داں تعریف کرے، اور ایک صوبہ کا بڑا تعریف کرے، ایک ملک کا بڑا تعریف کرے، جیسا تعریف کرنے والا ہوتا ہے سامنے والے کا مقام اتنا بڑھتا ہے۔ اس امت کی اللہ نے قرآن کریم میں اللہ نے تعریف فرمائی اور اللہ تعالیٰ بہت بڑے ہیں۔ اللہ کا نہ اول ہے، نہ آخر ہے، نہ ظاہر ہے، نہ باطن ہے، نہ پہلے ہے، نہ بعد ہے، نہ اللہ کی کوئی جگت ہے، لیس کمثلہ کی شے، نہ اللہ کی کوئی مثل ہے۔ اتنا بڑا اللہ نے اس امت کی تعریف فرمائی ہے کہ تم بہترین امت ہو۔ اور کسی آدمی کی تعریف جو ہوتی ہے اس کے کام کی بنیاد پر ہوتی ہے، آدمی کو کسی کی تعریف نہیں کرتا، سامنے آدمی کا کام ہوتا ہے تو کام کو دیکھ کر تعریف ہوتی ہے۔ دکان کے نوکر کی تعریف جو شیڈ کرتا ہے اس کے کام کو دیکھ کر کرتا ہے، وکیل کی تعریف جو جج کرتا ہے وہ وکیل کے کام کو دیکھ کر کرتا ہے۔ تو آدمی کے کام کو دیکھ کر سامنے والا تعریف کرتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اس امت کی جو تعریف فرمائی قرآن کریم میں، اس امت کے کام کو دیکھ کر اللہ نے تعریف فرمائی ہے کہ امت بہت بڑا کام کرنے والی ہے۔ کنتم خیر امہ، تم بہترین امت ہو۔ یہ کون سا کام؟ اس امت کے پاس دو کام ہیں، بھلائی کی دعوت دینا، برائی سے روکنا اور اللہ پر ایمان لے آنا۔ تأمرون بالمعروف وترهون عن المنکر وتؤمنون باللہ، بلکہ اللہ نے ہم کو نکالا ہے، اخرجت للناس۔ عبد المسعود فرماتے امتوں کی تاثیر، امتوں کی تعریف فرماتے ہیں، الذین يدعون الى الخير، کہ جو لوگ انسانوں کو بھلائی کی دعوت دیتے ہیں ان کا نام امت ہے۔ یہ امت کا ترجمہ ہے، امتوں کا ڈکشنری میں تم ترجمہ دیکھو گے لغوی تعریف کہ امتوں کا معنی ابن مسعود نے کیا ہے، الذین يدعون الى الخير، کہ جو لوگوں کو بھلائی کی طرف بلاوے، یہ امت ہے۔ کہ تم کو تمہاری ماؤں کے پیٹوں سے نکالا ہی اس لیے گیا ہے، اخرجت من بطون امہاتکم، ابن عباس کی تفسیر ہے،
कि तुमको तुम्हारे माओ के पेटों से इसलिए निकाला गया है कि तुम दो काम करोगे, उम्मत के सामने भलाई की दावत दोगे, बुराई से रुकोगे। तो अम्र बिल मारूफ और नहीं अनिल मुनकर की बुनियाद पर अल्लाह ने कुरान करीम में हमारी तारीफ फरमाई। उमर बिन खत्ताब फरमाते रज़ी अल्लाह तआला अन्हु शायद की बात फरमाते हैं, अगर कोई इंसान अगर इस काम को नहीं करता तो उस इंसान को इस उम्मत में रहने का हक नहीं है। कि अल्लाह ने कुरान करीम में उम्मत की तारीफ सामल की बुनियाद पर फरमाई है, उम्मत को भलाई की दावत देना, उम्मत को बुराई से रोकना। और एक मिशन अंबिया अलैहिस्सलाम का होता था, नबी आए दावत आई दीन आया, नबी गए दावत गई दीन गया। हर नबी के ज़माने की कारगुजारी में आपको ये बात मिलेगी कि दुनिया में जो दीन बाकी रहा वो दावत की मेहनत पर बाकी रहा, कि दीन की मेहनत पर अल्लाह ने दुनिया में दीन को बाकी रखा। मेहनत होती रही, उम्मत में हिदायत आती गई। इसे आपने देखा अम्बिया अलैहिस्सलाम का ज़माना जो आया, बहुत अल्लाह ने नबी भेजे, रसूलना ततरा, अल्लाह ने पैदर पे नबी अल्लाह ने हर उम्मत में भेजे, हर कौम में भेजे, हर कबीले में भेजे। लेकिन नबी जाने के बाद अगर कोई दूसरे नबी के आने में देर होती तो उम्मत में बहुत गुमराहियां फैल जाती, जलालत जहालत। अगर हमारे यहाँ थोड़ी भी मेहनत में कमी आती है ना तो पूरे मोहल्ले की जिंदगी बदल जाती है, नौजवानों की जिंदगियां, बच्चों की जिंदगियां, बड़ों की सोचें बदल जाती हैं, मस्जिदों की सफ़े कम हो जाती हैं। कि मेहनत की कमी पर उसके असरात हैं और मेहनत की ज्यादती पर उसके असरात हैं। तो नबी गए तो दावत चली गई, जब लोगों की जिंदगी से दावत निकल चुकी तो दीन भी निकल गया। और लंबा जमाना खुराफात का दुनिया में गुजरा, खुराफात का जमाना, बड़े बड़े अरब कबीले मुर्तद हो गए। अंबिया की औलाद यहूदी अंबिया की औलाद है, नसारा अंबिया की औलाद है, वो अल्लाह तबारक व तारा के साथ दूसरे को शरीक करने लगे, शिर्क मुशरिक बन गए, नबियों को खुदा बना लिया, ईसा अलैहिस्सलाम को माबूद समझने लगे। ये सारा का जो फसाद, जो अकीले का फसाद आया, अकीले का जो बिगाड़ आया वो नबियों के जाने के बाद आया, क्योंकि मेहनत नहीं हुई। याद है कि अल्लाह ने आप सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम को दुनिया में भेजा, और भाई आप पूरे आलम के नबी हैं। वमा अरसलनाक इल्ला रहमतन लिल आलमीन, अल्लाह ने मेरे नबियों को पूरे आलम का नबी बनाकर भेजा। कुल या अय्युहन नास इन्नी रसूलुल्लाह इलैकुम जमीआ। और नबी अकेले, उम्मत बहुत बड़ी, उम्मत में दीन बिल्कुल नहीं। कहते ना काम नहीं होता, काम करने वाले नहीं है, काम तो बहुत होता है। जब काम करने वाले होते हैं तो महलों के अंदर काम दिखता है, मस्जिदों में काम दिखता है, लेकिन वो कुड़न और दर्द चाहिए जो अल्लाह ने नबी अलैहिस्सलाम को अता फरमाया था। कि नबी के दिल में उम्मत का दर्द होता है। आप सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम को जब अल्लाह ने वही भेजी, आपने 40 साल अपने कौम के साथ गुजारे हैं। मैं आपको बता दूं बुनियादी बातें, 40 साल आपको नबूवत नहीं मिली, आपको नबूवत तो बहुत पहले से मिल चुकी थी, लेकिन नबूवत का इजहार आपने 40 साल के बाद किया। और आप तो पहले से ही नबी हैं, आदम अलैहिस्सलाम का भी मिट्टी का पुतला भी बना नहीं था और मेरे नबी को अल्लाह ने नबी बना दिया था। दलील कुरान करीम में है कि अल्लाह ने सूरह यासीन की तिलावत फरमाई, इस कायनात के 50,000 साल पैदा करने के पहले अल्लाह ने सूरह तोहा की और सूरह यासीन के अल्लाह ने तिलावत फरमाई। कायनात के 50,000 साल पैदा करने के पहले सूरह यासीन की तिलावत अल्लाह ने खुद फरमाई, यासीन वल कुरआनिल हकीम इन्नका लमिनल मुरसलीन, ओ मेरे यासीन कुरान की अजमतों की कसम बेशक तू मेरा रसूल है। इन्नका, ये क से मुराद हुजूर है, बेशक आप मेरे रसूल हैं। तो आप सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम की नबूवत तो बहुत पहले से थी, लेकिन आपने नबूवत का इजहार 40 साल में किया। घर घर में शिर्क है, घर घर में बूत है। हदीस पाक में लिखा है कि बाप सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम इस जमाने में जब जाते थे ना गारे हिरा में अल्लाह ताला की इबादत के लिए, खलबत के लिए, ताकि अंदर की रूहानियत मजबूत बने, कल्ब में अल्लाह ताला का ताल्लुक, अल्लाह की मोहब्बत, अल्लाह की ज़ाते आली से होने का यकीन जब दिल में आ जाता है तो आसमान की वही को लेना आसान हो जाता है। जब काम की अजमत जब दिलों में आती है तो काम के तकाजे लेना आसान हो जाता है।
कारोबार की मोहब्बत जब दिल में आती है तो कारोबार पर जाना, सर्दी हो, गर्मी हो, बरसात का मौसम हो, आदमी कारोबार पर दूर दूर ट्रैफिक में भी जाता है, थकता नहीं, क्योंकि कारोबार की अजमत है। जिस चीज की अजमत आदमी के दिल में होती है ना, आदमी उसके पीछे सब कुछ लगा देता है। तो आप सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम गारे हिरा में पैदल जाते थे, और कभी कभी खदीजा टिफिन बेचती, टिफिन आप टिफिन को लेकर घर से खाना लेकर जाते थे, हफ्ता दो हफ्ता इस गारे हिरा में याद रहे, 40 साल आप जाते रहे। और एक फरिश्ता अल्लाह ने आसमान से उतारा वही को लेकर, पहली वही, और जिब्राइल असली शक्ल में आए। आपने जिब्राइल को दो बार असली हालत में देखा है, एक बार गारे हिरा में देखा और दूसरी मरतबा मेराज के मौके पर देखा। इतना बड़ा फरिश्ता गारे हिरा में के सर आसमान पर हैं और पैर जमीन पर हैं, और एक पर मशरिक और एक पर मगरिब। ये अल्लाह की बड़ी ताकत और मखलूक जिब्राइल, जब वजू ने उनको देखा और फरिश्ते ने उनको दबाया। उलमा ने इशारा किया है कि दबाने से इशारा था कि बगैर मेहनत के दिन नहीं मिलता, और आपको इतना दबाया, करीब आ जाओ, करीब आ जाओ। फिर आप पर आयत पढ़ी, इक़रा बिस्मि रब्बिकल लज़ी खलक, ये आयत नाज़िल हुई है। तो जिब्राइल की हालत को देखकर और कुरान करीम की वही के बोझ को लेकर आप घर तशरीफ लाए, और घर पर आने के बाद आप बीमार हो गए। इतनी बड़ी मखलूक, हमारा बच्चा गुजरता है ना, कल मगरिब की अजान के पहले जब बलियात व आफा जब रास्तों से गुजरती है तो बच्चे बीमार हो जाते हैं। ये क्या हुआ कि टकराव हो गया। इसे कहते हैं ना कि मगरिब की नमाज के पहले बच्चों को रास्तों के बाहर मत घुमाओ, इस वक्त शयातीन के भागने का वक्त होता है। टकरा जाते हैं रास्ते में, इधर भी अजान, उधर भी अजान, इधर भी अजान, तो शैतान इधर से उधर भागते हैं तो टकराव में आ जाते हैं। अक्सर लोग जो बीमार होते हैं वो मगरिब के पहले होते हैं, उन पर बलियात के असरात आ जाते हैं, छोटे बच्चों पर ज्यादा। घर पर आकर बीमार हो गए और कहा खदीजा को, जम मिलू, मुझे चादर उड़ा, मुझे डर लग रहा है। अच्छा, खदीजा ने मेरे नबी को चादर उड़ाई। खदीजा अल्लाह के नबी की बीवी है, मेरे नबी से 15 साल बड़ी थी। अब 40 साल के थे तो वो 55 साल की थी। आप पर चादर उड़ाई, और चादर के उड़ाने के बाद हज़रत खदीजा ने मेरे नबी को तसल्ली दी, क्योंकि तो औरत अपने शोहर के औसाफ जानती है कि मेरे शोहर का कैरेक्टर कैसा है, मेरे शोहर की खलबतें कैसी हैं, मेरे शोहर की जलबतें कैसी हैं, और मेरा शोहर जिंदगी मेरे साथ कैसे गुजारता है। औरत जितना अपने शोहर को जानती है ना, इतना को नहीं जानता। उलमा ने लिखा है सबसे बेहतरीन मता नेक बीवी है, कि नेक बीवी, अच्छा दोस्त और अच्छे पड़ोसी अल्लाह की बड़ी नियामत है, आदमी को कदर करनी चाहिए। हदीस पाक में अच्छी बीवी, अच्छा पड़ोसी और बेहतरीन दोस्त, जो हालात में अपने साथी को साथ दे उसको बोलते हैं दोस्त। हाँ, हर हरे को दोस्त नहीं बोलते, दोस्त बोलते हैं जो मुसीबत के वक्त तक काम आवे वो दोस्त है, और जो दीन के कामों में ताउन करता रहे और हमारी बुराइयों पर हमें टोकता रहे, हज़रत उमर फरमाते वो दोस्त होता है, वो खैरखा होता है। तो बीवी ने अपने शोहर को यूं कहा, अल्लाह आपको कभी रुस्वा नहीं करेगा, वल्लाह इन्नक ला युखज़ीक अबदा, अल्लाह की कसम कभी अल्लाह आपको रुस्वा नहीं करेगा। फिर मेरे नबी के सिफात गिनाए, इन्नक लतसदुर रहीम व तक्सिबुल मअदूम व तुईनु अला नवाइबिल हक, नबी जी आप तो यतीमों के सर पर हाथ फेरने वाले हैं, आप तो जोड़ने वाले हैं उम्मत को, सिला रहमी करने वाले हैं, आप तो विवाहों की खैरखा है, यतीमों के खैरखा है। नहीं, आपकी अखलाकी बातें खोली खदीजा ने, ये मेरे नबी के अखलाक फितरतन थे और हर नबी में होते हैं, और मेरे नबी के अखलाक की तो कुरान ने कसम खाई है, वَإِنَّكَ لَعَلَى خُلُقٍ عَظِيمٍ, नबी आप तो अखलाक अजीमा के मालिक है। अल्लाह ने नबी को शाबाशी दी है, बड़े ऊंचे अखलाक वाले नबी। अबू हुरैरा फरमाते हैं रजी अल्लाह तआला के मस्जिद नबी के अंदर बैठे हुए थे और आप सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम हमें सबक दे रहे थे, नसीहत की बातें कर रहे थे, और एक देहाती आया ऊंटनी पर बैठकर, एक ऊंटनी को साथ में लाया और एक पर बैठकर आया, तो या मोहम्मद, यूं पुकार, देहाती इस तरह पुकारते थे, या मोहम्मद मेरे पास दो ऊंटनियां हैं बाहर खड़ी हैं, एक पर खजूर भर दे और एक पर जौ भर दे। एक पर क्या है? खजूर, और एक पर जौ। फिर आगे क्या कहता है, आगे की बात, मोहम्मद मुझे पता है तेरे पास कुछ भी नहीं है, तो जो भी देगा माले गनीमत में से देगा। आगे का ताना किसको? मोहम्मद रसूलुल्लाह को सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम। ये अल्लाह तबारक व तआला करवा रहे हैं ताकि काम करने वालों में सिफत तहम्मुल पैदा हो और नबी को नमूना बना रहे।
साहबा फरमाते हैं हम इस दिखाते की गुफ्तगू को सुनकर हमें इतना गुस्सा रहा था कि हमारे चेहरे लाल लाल हो गए कि वो नबी से बात कैसे करता है। आपने साहबा के चेहरे को पापा चेहरे को पढ़ा चेहरे को, हजरत उमर तो ऊंचे नीचे हो रहे। हजरत उमर फरमाते मैं खड़े होने के करीब तक देहाती को पकड़ू तो आपने कहा इजलिसु बैठ जाओ। साहबा फरमाते हैं हम मेरे नबी के हुक्म को सुनकर इस तरीके पर बैठ गए जैसे हमारे पैरों को किसी ने बांध लिया हो। इताअत थी, बैठ गए। अच्छे जज्बे को पूरा करना हुक्म की वजह से इताअत है और अच्छे जज्बे को छोड़ देना हुक्म की वजह से ये आला किस्म की इताअत है। अच्छा जज्बा था लेकिन हुक्म की बुनियाद पर छोड़ दिया। हमारे साथियों के जज्बे अच्छे होते हैं लेकिन इताअत नहीं होती। अच्छे जज्बे को पूरा करना है इताअत के साथ, ये आला किस्म की इताअत है। और आपने कहा उमर जाओ उस देहाती के मुंड पर खजूर भी भर दो और जौ भी भर दो और कहो कि मैंने तुझे माफ कर दिया। हजरत उमर फरमाते मेरे अपने नबी के अखलाक को देखकर मैं ताज्जुब कर गया। बाहर गया तो देहाती कह रहा था मुझे मालूम था कि मेरे नबी कभी बद अखलाकी से पेश नहीं आ सकते। और अपने कबीले में गया है ना, पूरा का पूरा कबीला इस दो बोल पर इस्लाम में दाखिल हो चुका। अल्लाह ने कुरान में नबी के अखलाक की कसम खाई है, आई बात समझ में, नबी के अखलाक की, तब भी अल्लाह ने आगे बढ़ने का हुक्म दिया है नबी को, आगे बढ़ो। जब कलाम पाक की आयत नाजिल हुई ताहा मा अनज़लना अलैकल कुरान लितशका इल्ला तज़किरतन, नहीं आया या अय्युहल मुज़म्मिल क़ुम अल-लैल इल्ला क़लीला निस्फ़हु अव इन्क़ुस मिन्हु क़लीला। नबी आप पूरी पूरी रात मेरे सामने खड़े हो जाए। इन आयात के नाजिल होने के बाद अल्लाह के नबी और सहाबा किराम रात को लंबी लंबी नफले पढ़ते थे तो पढ़ने की बुनियाद पर पैरों में वर्म आ गए। इबादत में कसरत इबादत मतलूब नहीं, इतिदाल मतलूब है। तो अल्लाह ने मेरे नबी को रोका है तो हम अनज़लना अलैकल कुरान लितशका, नबी हमने आप पर कुरान के बिस्तर नहीं उतारेगा, मशक्कत में पड़ जावे। इबादत में एतिदाल मतलूब है, कसरत मतलूब नहीं है। तबलीग में मेरे नबी आए, इतनी तबलीग मेरे नबी ने फरमाई कि अपनी जान का खतरा हो गया। तो अल्लाह नबी ने मेरे नबी को रोका है लअल्लक बाखिउन नफ्सक अल्ला यकूनु मुमिनीन, नहीं तबलीग कर इतनी न कर कि अपनी जान को हलाकत में न डाल दे उनके ईमान कबूल न करने की वजह से। एतिदाल बताया। जब अखलाक की बारी है तो अल्लाह ने क्या कहा आगे, वक्फिल जनाहक लिमन इत्तबअक मिनल मुमिनीन, नबी अपनी बाजू को झुका दे ईमान वालों के सामने और आगे। अखलाक में आगे बढ़ने की तरदीब दी, वक्फिल जनाहक, वे नबी के पर होते हैं ना, नबी के पर नहीं होते। अल्लाह ने कुरान करीम पर से मुशाबत दी है, नबी अपने परों को झुका दे अपने आप को बिछा दे ईमान वालों के सामने। आपने देखा परिंदा, जब परिंदे को तुम परिंदा जब होता है ना जख्मी तो अपने परों को फैला देता है यूं करके पर, अब मैं तेरे काबू में आ चुका हूं, अब तू निशाना बना चुका है, अब तू मुझे ज़बह करना। नबी अपने आप को बिल्कुल झुका दे ईमान वालों के सामने ताकि ईमान वाले तेरे अखलाक को देख तो आगे बढ़े तरक्की पे। मेरे नबी के अखलाक बताए हज़रत खदीजा ने। फिर अल्लाह ने जब चादर उड़ाई तो अल्लाह ने आयत भेजी कलामुल्लाह की नंबर दो की आयत, कौन सी, या अय्युहल मुद्दसिर, ए चादर को ओढ़ने वाले नबी हमने आपको सोने नहीं भेजा, हमने आपको सोने नहीं भेजा, खड़े हो जाओ कुम फअंदिर, नबी खड़े हो जाओ और खड़े होते ही मेरे बंदों को जहन्नम के आजाब से डराओ, और रब्बक फकब्बिर, अल्लाह की बड़ाई को बयान करो, अल्लाह की ताकत को बयान करो, अल्लाह की किबरियाई को बयान करो। नबी आप सो गए, कुम कुम हबीबी कम तनाम अश्शम्सु वल क़मरु ला यनाम, नबी सूरज भी सोता नहीं है और चांद भी सोता नहीं और आप सो गए, आप खड़े हो जाओ। यह आयत के नाजिल होने के बाद मेरे नबी ने चादर को यूं करके फेंका और कहा या खदीजा अल फिरास ला राहत बाद अल यौम, ये खदीजा मेरे बिस्तर को लपेट के रख लो, आज से मेरे आराम के दिन चले गए, आज से मेरे आराम के दिन चले गए। इन कतक अय्याम नौम वर राहा, और आज से मेरे सोने के दिन भी चले गए और आज से मेरे आराम के दिन भी चले गए। साहबा फरमाते हैं लैसत लहू राहतुन, हमने कभी भी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम को कभी राहत की हालत में नहीं देखा। हमारी तरह सोने वाले खाने वाले पहने वाले ये अंबिया नहीं होते थे, कभी हमने राहत में नहीं देखा। बल्कि कसिम निल बाली उम्मत के बारे में घुलते घुलते गलते गलते खुश्क मस्कीजे की तरह आपका बदन हो चुका था, हदीस में है। आपने देखा खुश्क मस्कीजा,
चमड़े का चमड़ा, चमड़ा का जो मटका बनाते हैं खुश्क हो जाता है तो कैसा हो जाता है। मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम उम्मत के बारे में गलते गलते आपका बदन मुबारक ऐसा हो चुका था। कसिनिल बारी दाइमुल फिक्रा मुतवासिल अहजान, 24 घंटे आप उम्मत की फिक्र में हो। हदीस में है, नुतकुहु ज़िक्रुन वसमतुहु फिक्रुन, आपकी गुजाई अल्लाह का जिक्र होता था, अल्लाह का मुजाकरा होता था और आपकी खामोशी उम्मत का दर्द और गम होता था। खदीजा मेरे बिस्तर को रपेट के रख ले, आज से मेरे आराम के दिन चले गए। हदीस में फिर आपने रोना शुरू किया। आदमी इस जिम्मेदारी की बुनियाद पर नहीं रोता बल्कि इस जिम्मेदारी के एहसास की बुनियाद पर रोता है कि जिम्मेदारी में पूरा कर सकूंगा या पूरा नहीं कर सकूंगा। और आपने कहा खदीजा अल्लाह ने मुझे पूरे आलम का नबी बनाकर भेजा है और पूरे आलम में बातिल है, पूरे आलम में सनम की सदाएं हैं, इस सदम के सनम के माहौल में अल्लाह की बात को कौन सुनेगा? चारों तरफ बातिल की आवाज है। बैतुल्ला में 360 बुत है, वादियों में, घरों में, और उनका अकीदा बुतों से पूछना है। ये खदीजा ये बुतों के माहौल में अल्लाह की आवाज को कौन सुनेगा? अजा खदीजा ने फरमाया, या रसूल अल्लाह अंत अव्वलु मन तदउ अना अव्वलु मन अस्तजीबु, आप दावत देने में पहल करें, मैं लब्बैक कहने में पहल करूंगा। और सबसे पहले मेरे नबी की इबादत हजरत खदीजा ने मानी है। घर पायो दावत, दावत तो घरों से चलती है, और सबसे पहले बात खदीजा ने मानी, और इतनी मानी हजरत खदीजा ने कि मक्का की मालदार तरीन ताजिरा औरत थी खदीजा, जिनका माल मुल्क शाम में जाता था, अल्लाह के नबी पर लुटाते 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 चश्मे फलक ने वो दिन भी देखा है कि आप सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम जोहर की नमाज में घर तशरीफ ले गए तो घर में रोने की आवाज आ रही है। अच्छा घर में कौन रो रहा है खदीजा? या रसूल अल्लाह घर में फाका मेहमान बन के आ चुका है और आपकी बेटियां घर में मारे भूख के रो रही है। खदीजा भी, उम्मे कुल वो रुकैया भी, उम्मे कुलसुम भी, फातिमा भी और ज़ैनब रो रही है। भाई कौन बाप अपनी बेटी के दुखड़े को बर्दाश्त कर सकता है? ये तो मोहम्मदुर रसूलुल्लाह की बेटियां है, ऐसा खानदान में जमीन और आसमान ने देखा है। ये ताकीम की खानदान नबी की बेटियां अगर वो चाहती जन्नत की सवारी आती और उनके बदनों पर जन्नत के जोड़े आते। हालांकि मेरे नबी को अल्लाह ने ऑफर दी है, नबी अगर आप चाहे तो बदहा पहाड़ मक्के का सोने का बनाकर मैं आपके पीछे पीछे चलाऊ। आप घर पर नहीं गए, सफा पहाड़ी पर गए और सफा पहाड़ में जिब्राइल से मुलाकात हुई। जिब्राइल को यूं कहा, या जिब्राइल वल्लदी नफ्सु बियदिही मुहम्मदिन मा अमसालु अहली मुहम्मदिन कफ्फतुन अम्मा शईरिन, उस जात की कसम जिसके कब्ज मोहम्मद अरबी की जान है, ये जिब्राइल आज मेरे घर पर मेरी बच्चों को खिलाने मेरे पास मुट्ठी जो भी मौजूद नहीं है। ये जिंदगी मेरे नबी की और नबी के खानदान की गुजरी है। आप कमा सकते थे, आप ताजिर थे, तिजारत के फन को आप जानते थे, लेकिन आपने दावत के काम को मुकद्दम किया, उम्मत के लिए नमूना बन गए और तिजारत के फदाइल बताए काम करके कि दावत के साथ तिजारत, दावत के साथ मुलाजमत और दीन की मेहनत के साथ बादशाहत, उसके बड़े बड़े फदाइल फरमाए और जन्नत के वादे फरमाए। भाई जोड़ने का मकसद को बयान मकसूद नहीं है, मेरी और आपकी जिंदगियां दीन के साथ वाबस्ता हो जाए और जिस गम को लेकर, जिस दर्द को लेकर आप सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम आए थे, वो गम मेरी और आपकी जिंदगी में आ जाए। हज़रत मौला से किसी ने पूछा, हज़रत आप बार बार फरमाते निकलो निकलो निकलो, तो अब निकलने से चाहते क्या है? हज़रत जी को लोगों ने पूछा, आप कहते निकलो अल्लाह के रास्ते में, निकलो अल्लाह के रास्ते में, तो आप लोगों को निकालने से आप क्या, आपकी चाहत क्या है? फरमाया मैं उससे कोई माल चाहता हूँ, न कोई रुतबा चाहता हूँ, न कोई डिग्री चाहता हूँ, मैं तो ये चाहता हूँ आप सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम उम्मत को जिस सतह पर छोड़कर गए थे, उम्मत को जिस सतह पर दोबारा उम्मत इस सतह पर वापस कैसे आ जावे, मैं इससे लोगों को अल्लाह के रास्ते में निकलने की तरगीब देता हूँ। कि अल्लाह के नबी के जमाने में कोई इंसान बेनमाजी नहीं था, कोई झूठ बोलने वाला नहीं था, कोई खयानत करने वाला नहीं था, बल्कि मदीना में यहूदी रहने, मदीना में मुनाफिकीन जो पक्के पक्के ईमान वाले नहीं बल्कि पक्के गैर होते हैं, जिनका निफाक मशहूर था, वो भी असर, वो भी ईशा और फजर की नमाज पढ़ने मस्जिदों में आते, उन पर सिर्फ दो नमाजें पारी थी, बाकी नमाज तो पढ़ते साहबा के साथ। ऐसा मदीने का माहौल था कि मदीने के छोटे छोटे बच्चे उम्मत के गम में रोते थे, मैं चाहता हूं उम्मत इस सतह पर दोबारा वापस आ जाए। आज देखो मेरा माल मेरा कारोबार, मेवाती
मेवात वालों को आसान अंदाज समझा मेवात वालों को, ए मेवात वालों तुम अपनी गाड़ी में अपनी खेती को सवार करते हो, अपने बच्चों को सवार करते हो, अपने हल को सवार करते हो, इस गाड़ी में तबलीग को भी सवार कर लो, ये तबलीग तुम्हें जन्नत का दरवाजा दिखा देगी। और लोगों ने बात को ली और अल्लाह ने उनकी बल्कि दुनिया में काम पहुंचा दिया। अरे मौलाना साहब थे तोतले, तोतले जबान तोतली थी लेकिन अंदर उम्मत का गम था। शेख उल हिंद रहमतुल्लाह फरमाते थे मैंने बचपन में इलियास साहब को देखा था, 3 साल के थे, मैं उनको देखकर कहता था ये सहाबा का बच्चा है। बचपन में उम्मत का दर्द और गम, माँ बाप की तरबियत से उनको मिला था सहाबा का वरसा। कि कौन कहता है सहाबा की औलाद नहीं है, हजरत इलियास साहब को देखकर लोग सहाबा की औलाद समझते थे। उनकी जिंदगी में वो तकवा, वो जिंदगी में उम्मत का दर्द और गम। आज तो मेरा बेटा नमाज नहीं पढ़ता, बाप आराम से रात को खाना खाता है, कैसे बाप को नींद आवे जिसका बेटा बेनमाजी हो, इसके घर की औरत बेनमाजी हो, ये औरत जहन्नम का रास्ता दिखा देगी। मेरे नबी को अल्लाह ने कहा वानजिर आशीरतक अलअक्रबी, नबी अपने घर वालों को डराओ और अपने अपने आप को अपने घर वालों को जहन्नम की आग से बचाओ जिसका ईंधन इंसान और पत्थर है। जब आदमी उम्मत पे चलेगा और उम्मत में, तो सबसे पहले आदमी अपने घर के माहौल को बनाएगा, अपने घर के माहौल को बनाएगा। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम ने अपनी बेटियों की तरबियत फरमाई, अपने कुंबे वालों की तरबियत फरमाई, अपने शहर वालों की तरबियत फरमाई और पूरे आलम के नबी बने। और पूरे आलम का दर्द गम आपके अंदर था और आपने अपना पूरा अंदर का दर्द गम सहाबा के दिलों में मुंतकिल फरमाया। अरे मौलाना साहब गए जाकिर हुसैन कॉलेज में बात करने, दिल्ली में जो मशहूर आदमी, पूरी दुनिया के स्टूडेंट्स वहां पढ़ते हैं। अब मौलाना साहब की बात चल रही, तलबा तालियां बजा रहे, तलबा तालियां, तोतली जबान, इल्म का दरिया और दर्द और गम अंदर से उमड़ रहा था। कभी रात को सोते नहीं थे, उनके बीवी फरमाती आप रात को घर में टहलते क्यों गए, फरमाए मेरी बीवी जो दर्द और गम जो मुझे लगा है ना, खुदा करे तेरे दिल में आ जावे तो जागने वाली 4 आंखें हो जाए। अभी सिर्फ 2 आंखें हैं भाइयों, 4 महीने वाले को दाई नहीं बोलते और चिल्ले वाले को दाई नहीं बोलते। दाई तो क्या जो दीन के नुकसान को बर्दाश्त न कर सके। सहाबा की जिंदगी में वो दर्द और गम था। कारोबार का दर्द और गम होता है, एक दिन फैक्ट्री बंद होती है तो आदमी रातों को सोना बंद कर लेता है, दुकान जब मान पड़ जाती है तो आदमी की बेचैनी बढ़ जाती है। लेकिन उम्मत की जिंदगी में दिन नहीं है और हमारे घर वालों की जिंदगी में दिन नहीं है, कभी मैं और आप कभी अल्लाह के सामने नहीं रोए। जो चीज मतलूब है उसकी फिक्र नहीं है मुझे और आपको, और जो चीज फानी उसकी फिक्र है। अरे दुनिया तो फानी है, रोजाना जनाजे आप देख रहे हैं, हमारे घरों के आगे से हमारे जनाजे गुजरेंगे। बड़े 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 बंगले ना, बड़े बड़े बंगले और बड़े बड़े आलिशान हमारे घरों के फर्नीचर हमारे सामने होंगे, घर से जनाजा निकलेगा और यूं कहेंगे लाश कितने बजे उठानी, जनाजा कितने बजे गए। बेटा अपने अब्बा का जनाजा बोलेगा, अब्बा नहीं बोलेगा कि मौत के बाद अब्बा नहीं होते और आखिर में कोई अब्बा नहीं होगा। तो एक एक नेकी की वहां तो फिक्र होगी, भाई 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 को देखकर भागेगा और बीवी शोहर का इनकार करेगी मेरा शोहर नहीं है। जो चीज में जानता हूं अगर तुम उसको जानना शुरू करो, हंसना कम कर दो, रोना ज्यादा कर दो और तुम अपने घरों में सोना छोड़ दो और तुम चीखते हो चिल्लाते अपने घरों से निकल जाओ और बीवियों के साथ अपने घरों में रातों को लज्जत करना छोड़ दो। हदीस में अगर तुम थोड़े कब्र के हालात को जान लो, इस सहाबा के जमाने में 40 साल के बाद सहाबा घरों में नहीं सोते थे, आखिरत की फिक्र थी। जैसे मेरे नबी ने फरमाया ना, हर बूढ़ा, हदीस पाक का खुलासा है, इंसान बूढ़ा होता है, दो चीजें जवान होती है। हम बूढ़ा किसको बोलते हैं, जिसको चलने की ताकत ना हो। अरे भाई एक दादी का बालक वो बूढ़ा है। तुम्हारे पास डराने वाला आया था, डराने वाला, उसकी तफसीर उलमा ने ये की भी की है, तुम्हारे घर में नाना और पोतरों का पैदा होना ये अलामत है कि अब दुनिया छोड़ के जाओ, हमारी बारी आई है। ये अलामत है, अब मौत का पैगाम है कि तुम्हारे घर में पोतों का पैदा होना, नमाजों का पैदा होना इस बात की निशानी है। अब तुम आखिरत की तैयारी कर लो, इन बच्चों को जिंदगी गुजारने का वक्त आ चुका है।
नबी ने फरमाया इंसान बूढ़ा होता है, दो चीजें जवान होती है, एक दुनिया की मोहब्बत और एक लंबी लंबी उम्मीदें। लंबी लंबी उम्मीदें बुढ़ापे में, आखिरत की फिक्र कर, मुझे पता नहीं कौन से कब्रिस्तान में मैं दफन होऊंगा। और लिखे लोग आखिरी सफर की गाड़ी, जब वहां से आप लोग गुजरते हैं, एक दिन दिमाग में सोच लो इस गाड़ी में मुझे सवार होना है। आज वो गाड़ी वही खड़ी है, लेकिन मेरी आखिरी सफर की गाड़ी ये हो सकती है। न मारूं इसे उलेमा ने लिखा है, जिस दुकान में तू अपना अपना शादी का और अपने बच्चों की शादी का कपड़ा खरीद जाया है, हो सकता है उसकी दुकान में तेरा कफन का कपड़ा भी आ चुका हो। आदमी मौत से बहुत गाफिल है और मौत उसके करीब आ रही है। मेरे नबी ने फरमाया मैं तो दाहिना पैर धोता हूं ना, तो मुझे बाएं पैर के धोने का यकीन नहीं होता, मैं बाएं पैर धो सकूंगा या धो नहीं सकूंगा। लेकिन भाई जब मौत आती है इंसान, फिर हम एक जगह पर तश्किल में गए, तश्किल मैं बहुत करता उसकी तश्किल हमारे विश्वनगर में। जब भी देखो मोहना बिजी हुआ, आपको मालूम है कैसा मार्केट है, कभी अहमदाबाद जाना पड़ता है, कभी सूरत जाना पड़ता है, हार्डवेयर का कारोबार था, इतना अचानक कैंसर की बीमारी हो गई। और जब उसके घर पर भी गया, सुबह में इंतकाल, रात को गया, मैं साहब पालमपुरी हमारे गांव में शिव लाए थे, जब मौलाना को लेकर गया तो उसके हाथ में 1000 की नोट थी वसूली की गई और फूट फूट के रो रहा था। और ये जुमला मुझे लिख कर का मौना, अगर मुझे जिंदगी मिले ना दोबारा, मैं अपनी जिंदगी को अल्लाह के रास्ते में खर्च कर दूं। और अपना बिस्तर अपने तकिए के पास पड़ा हुआ था और 4 बजे अल्लाह का प्यारा हो गया। उसके 3 रुपए अल्लाह के रास्ते में उसी दिन चले हैं। एक भाई तैयार नहीं होता था और एक बेटा तैयार नहीं होता था। जब गना जब जवान का जनाजा घर से निकला है, बेटियां और घर की बहू ये रोई है कि दुनिया कुछ काम नहीं आई, मत इतने करीब है। अब दुनिया में लोग कभी है ना, एक कभी बीएस में जाओ, कभी सिविल में जाकर वहां की बीमारों को खाली देखो भाई, आखिर दिया जाएगी। और तुम अल्लाह की नियामत में और आप अल्लाह की नियामतों का शुक्रिया अदा करते करते जबाने थक जावे। किसी का झगड़ा नहीं है, किसी की जबान नहीं है। अभी इस जगह पर मैं गया था, आदमी की पूरी जबान निकाल डाली कि जबान का कैंसर है। लोग तड़प रहे हैं और जिंदगियों को अल्लाह से मांग रहे हैं, थोड़ा सा मौका मेरे जिंदगी सद्दों में गुजार दे। नहीं, वो गया वक्त, अब बाकी कितनी है। मेरे नबी ने कहा मेरी उम्मत की उम्र कितनी, 60 और 70। उसके ऊपर किसी की उम्र भी आ गई तो मोहताजगी की है वो। इस उम्र जो भी करे, इस उम्र में मुझे और आपको करना है। मेरे नबी ने फरमाया अकल पर वो इंसान है जो अपने नफ्स का मुहासबा करे और मौत से पहले पहले मौत की तैयारी करे, मौत की तैयारी करे। मेरे भाइयो, मौत करीब है। दुनिया के हालात बता दे हमें कि मुझे और आपको इस वक्त क्या करना चाहिए। हजरत मुल्ला साहब गए जब दिल्ली में, आखिरी बात कह रहा हूं, कोई वहां जाकर बात की और फरमाया हमारी जमात तुम्हारे मुल्क में आएगी, कौन हमारी जमात का साथ देगा। 27 के पहले की बात है, हमारी जमात तुम्हारे मुल्क में आएगी, हमारी जमात का साथ कौन देगा। तो तलवार तालियां बजाएगी, दिल्ली में तुम्हारी कोई बात नहीं सुनता, चंद बूढ़े जमाते तुम्हारी बात सुनते हैं, पूरा दिल्ली नहीं सुनता। और तुम यूं फरमाते हो हमारी जमातें मुल्कों में आएगी, हमारी जमात का कौन साथ देगा। सब बार बार ताकीद अल्लाह से अच्छा गुमान था। काम करने वाला साथी कभी मायूस नहीं होता, वो तो अल्लाह से भी अच्छा गुमान करता है, मखलूक से भी अच्छा गुमान करता है। फरमा आएगी इंशाल्लाह। तो एक जबूती का साथी खड़ा हुआ और हंसते हंसते यूं कहा मौली जी, कहा मौली साहब अगर तेरी जमात मेरे जबूती में आएगी, तेरी जमात का मैं साथ दूंगा। फिर करके ताली बजाई, बतौर मजाक के। 62 का इज्तिमा हुआ 1962 में, और मौलाना मोहम्मद यूसुफ रहमतुल्लाहि छापी में तशरीफ लाए बारमपुर में। जमात बेरून में निकली वहां से पहली मरतबा। 12 जमातें साल साल की बेरून की बनी है। एक जमात काम करते करते पहुंची जबूती, यमन के करीब है। जब वहां पहुंचे मोना ईसा मडानवी की जमात रहमतुल्लाह की, और वो जबूती वहां का हुकूमत का बड़ा अफसर, वो स्टूडेंट बन चुका था हुकूमत का अफसर। उसने अपनी कार का शीशा खोल के देखा कोई जमात आ रही है, हाथ में बिस्तर वगैरह है। तो शीशा जब पूछा तुम कौन हो भाई, इंडिया से, इंडिया में कौन, मैंने ऐसे लोग देखे थे उसने इंडिया में कि तबलीगी जमात। कहा उसे एक चीख मारी, गाड़ी से नीचे उतर कर फरमाया उस मजनून का ख्वाब सच्चा निकला, उस मजनून का ख्वाब सच्चा निकला। उतर के फरमाया मैं तुम्हारी जमात का साथ दूंगा। अल्लाह ने उस स्टूडेंट को पूरी जबूती में काम करने का जरिया बनाया। आज आलम में जमात है, चेली में, ब्राजील में, अमेरिका में, वेस्ट इंडीज में, ना मालूम पनामा में, कनाडा में, हमारी गुजरात की जमातें, बाहर की बाहर हमारी गुजरात की जमातें चाचा मैंने लगा कर उनकी कारगुजारा सुनो दंग रह जाओ। एक खाली पैसे कम, एक खाली बिल्डिंगे बनाने के हैं। सबसे बदतरीन पैसा वो है जो बिल्डिंगों में लगता है,
सबसे बेहतर पैसा वो होता है जो माल में लगता है। ये जगह हमारी जमात अल्लाह के रास्ते में गई भाइयों, तो एक साथी के घर पर जमात के खाने की दावत थी, छोटा सा मकान। तो मैंने उनको कहा भाई अब हमारी जमात की दावत की, मुझे बहुत रहम आया कि बेचारा गरीब इंसान ऐसी दावत करता है जमात वालों की, आप खाना का हम खुद पका लेते, या वो मस्जिद में जमात बैठने की जगह नहीं, उसकी औरत वहां चूल्हे पर खाना बना रही है और हम खा रहे हैं। तो कहा मौलवी साहब 8 मुल्कों के सफर हुए मेरे, कितने, कोल्हापुर की बात करो महाराष्ट्र की, 8 मुल्कों के सफर हुए हैं, मैंने एक पैसा मकान की ताबी में नहीं लगाया, सारा पैसा अल्लाह की दीन की मेहनत में लगाया है। नजर आखिरत पर थी, ये दुनिया तो फानी है मेरे भाइयों, ये जुमले आपको याद आएंगे मौत के बाद, ये दुनिया तो फानी थी। सुभान अल्लाह, करीब जन्नत में मकान तैयार होता है, और जो अल्लाह के रास्ते में निकलता है जन्नत में उसके बंगले बनते हैं। जब मेरे नबी ने आसमान का सफर किया तो आपने एक महल को देखा, पता किसका है, फतन मिन कुरैश, कुरैशी नौजवान का, किसका, उमर खत्ताब का। तो आपने अंदर दाखिल होने का इरादा किया, बहुत बड़ा महल सोने चांदी का, तो आप उमर की गैरत याद आ गई, तो आप नहीं गए वापस आने का। जब उमर को बशारत सुनाई, उमर खुशखबरी हो जन्नत में मैंने तेरा महल देखा है, जब मैंने दाखिल होने का इरादा किया तेरी गैरत याद आ गई, हजरत उमर ने फरमाया अल्लाह करीम उसमें क्या गैरत थी, आप अंदर तशरीफ ले जाते, आपने सहाबा के महल जन्नत में देखे हैं, सहाबा के महल, जो उमर नबी को कत्ल करने के दर पे थे, जब उमर ने मेरे नबी के हाथ पर बेयत फरमाई, कितना बड़ा काम अल्लाह ने लिया कि दुनिया आज भी कासिर है। इंतकाल का वक्त करीब है, तो अपने बेटे का फरा मेरे बेटे मेरे सर को जमीन पर रख ले, और हिचकिया मार कर हिचकिया लगा तो रोना शुरू किया, जुमला फरमाया वैलुल्लक या उमर इल्लम यगफिर लक रब्बुक, ये उमर तू बर्बाद हो गया अगर तेरे अल्लाह ने तुझे माफ न किया। आखिरत की फिक्र है कि मैं आखिर में क्या जवाब दूंगा, ये उमर तू बर्बाद हो गया। हालांकि 22 मुरब्बा लाख जमीन में इस्लाम का झंडा हजरत उमर की हुकूमत में चला है, खिलाफत में, और रातों को हम तो रातों घर पर सो जाते हैं, उमर कभी रातों को सोते नहीं थे, अपनी झोंपड़ी से निकलते थे झोंपड़ी से, और मदीना की देहातों तक जाते थे हाथ में आशा लेकर, और एक घर वालों की खबर पूछते, कोई बच्चा रोता तो नहीं है, कोई बूढ़ी माँ बीमार तो नहीं है। शैतान जिनको देखकर कांपता था, जिंदगी में सादगी थी, और उनके जमाने में पूरा किसरा की ताकत टूटी थी, और सोने और चांदी की जेवरात और किसरा के ताज हजरत उमर की खिलाफत में हजरत उमर के जमाने में मौजूद थे, लेकिन हजरत उमर की जिंदगी नहीं बदली। सर के नीचे ईंट रखकर सो जाते थे, सर के नीचे ईंट रखकर, दोपहर की धूप में निकले बाहर अपने घर से, उसमें जिन्नूरैन अली मुर्तजा देखा, उन्होंने कहा जा रहे हो दोपहर की धूप में, चल चला थी धूप है, फरमाया माल गनीमत का ऊंट गुम हो गया है। अरे अपने गुलाम असलम को कह देते, गुलाम असलम को फरमाया आखिर में कुछ गुलाम असलम से नहीं होगी, उमर से होगी। तो फरमाया अगर दरिए फुरात पर अगर एक कुत्ता मारे प्यास से मर गया तो उमर को अल्लाह के सामने जवाब देना पड़ेगा, या उम्मत सिसक सिसक के कब्रों में जा रही है, जिनकी जिंदगी में नमाज नहीं कलमा नहीं, जो माँ बाप की नाफरमान बन चुकी है, जो वड़ा पर अपने घरों में सो रहे हैं, सुबह कारोबार पर गए शाम को आगे सो गए। खुदा करे मेरी और आपकी जिंदगी में उम्मत का दर्द और गम आ जाए जो नबी वाला गम था। एक यहूदी का बच्चा बीमार हुआ, यहूदी मेरे नबी का दुश्मन, उसका बच्चा बीमार हुआ, वो मेरे नबी के पास कभी कभी आया करता था, आप उसके घर पर तशरीफ ले गए उसकी इयादत के लिए, ये बच्चा दिखता नहीं आता नहीं, कभी कभी मेरे पास आता था, गए उसका बाप करीब बैठा था, तो मेरे नबी ने उसको कलमे की दावत दी, तो बेटे ने अपने अब्बा की तरफ देखा तो उसके अब्बा ने कहा अति अबुल कासिम, अबुल कासिम की बात मान ले बेटा, अबुल कासिम गुजरी कुंडियत है, तो बेटे ने कलमा पढ़ा है। जब मेरे नबी बाहर आया ना बाहर, इतने खुश थे और अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अनक़ज़हु मिनन्नार, तमाम तारीफ उस अल्लाह के लिए जिसने उस आदमी उस बच्चे को जहन्नम की आग से बचा लिया, जहन्नम की आग से बचा लिया। इसे मेरे भाई मुझे और आपको जरूरत है कि हम अल्लाह की दीन की मेहनत को मुकदम रखें, जिंदगी गुजारे अल्लाह की दीन की मेहनत को मुकदम रखें, हम तिजारत में हो, मुलाजबत में हो, बादशाहत में हो, सफर में हो, हजर में हो, नबी वाला काम न छोड़े। मैं और आप नबी वाला काम करते रहेंगे, हमारी नस्लें काम करती रहेंगी, और इंशाल्लाह आखिर में बहुत कुछ मिलेगा, मुझे भी मिलेगा, आपके औलाद को भी मिलेगा, जरूरी है, पर निकले बगैर दर्द गम नहीं आ सकता, उम्मत के हालात निकले बगैर सामने नहीं आ सकते, उम्मत के हालात। हमारे फतेहबाड़ी में चले जाओ मेरे भाइयों, इलाके में कितने लोगों को कलमा नहीं आता, हमारे करीब है आतिल जोन की जमाते सुना दे कारगुजारी, हमने एक चचा को 100 मरतबा कलमा सिखाया, और एक कलमा सिखाना कितनी बड़ी बात है, अल्लाह उससे कितने राजी होते हैं।
भाई मेरा कारोबार, मेरा धंधा, मेरी जिंदगी, जिंदगी गुजर जाएगी, अपनी नमाज है जिंदगी गुजर जाएगी। लेकिन इस उम्मत को अल्लाह ने इसलिए नहीं भेजा है कि सिर्फ उम्मत अपने दीन पर चले। हमारा काम खुद दीन पर चलना और उम्मत के दीन की फिक्र करना, ये हमारी जिम्मेदारी है। हम खुद भी दीन पर चले और नबी वाला गम, नबी वाली फिक्र अल्लाह ने मुझे और आपको नसीब फरमाई है, हम उस गम को लेकर पूरे आलम में चलने वाले बने। हमारी नीयत तो पूरे आलम में नबी की मेहनत को लेकर जाने की है। से मेरे नबी ने कहा था, मेरी बेटी फातिमा तू मत रो, अल्लाह ने मुझे कलमा दिया है, ये कलमा दुनिया के हर कच्चे मकान में जावेगा, हर पक्के मकान में जावेगा। ए मेरी बेटी फातिमा, जहाँ जहाँ रात के अंधेरे जावेगे और जहाँ जहाँ दीन की सूरत की किरणें जावेगी, वह एक कलमा पहुंच के रहेगा। और मेरे नबी का सफर कितना है लंबा सफर, तबुक का। आप तबुक से आगे नहीं बढ़े, ये आपका लंबा सफर, तो दुनिया में दीन फैलेगा कैसे? आपने सहाबा की जमातों को रवाना किया है, मुल्कों में सहाबा पहुंचे हैं। इमाम मालिक फरमाते हैं मक्का और मदीना में सारी कब्रें मिलकर 10,000-12,000 सहाबा की कब्रें हैं, बाकी 1,24,000 सहाबा इकराम मुल्कों में चले गए, मुल्कों में सहाबा की कब्रें बनी। हमारी जमात उर्दन जॉर्डन जब गए हम ज़ैद इब्न हारिसा की कब्र पर, वो तीन सहाबा नबी के चचा के लड़के जाफर तैयार है, ये तो तीन मदीने में छोटे छोटे बच्चे छोड़कर गए थे, ज़ैद बिन हारिसा भी हैं, इब्न रवाहा भी हैं, और ऊपर पहाड़ी पर मुआद ने जबल सोए हैं और जबल गौरी पर उनके बेटे अब्दुल्ला सोए हैं, इस तरफ जर्रार इब्न अजूर हैं, आगे सुरहबी बिन हसना हैं, इस तरफ काका बिन अबर तमीमी हैं। इतने बड़े मदीने के नौजवान साहबा, उनकी उम्र तुम पढ़ो किताबों में 22 साल, 32 साल, 35 साल, 40 साल की उम्र हैं, वो नौजवान मदीना छोड़कर मुल्कों में जाकर अपनी कब्रें बना। आज वो पहाड़ आज भी गवाही है, उनके बच्चों को अल्लाह ने बड़े बड़े उलमा बनाए, बड़े बड़े फाजिल बनाए, कि अल्लाह ने उनसे दुनिया में काम लिया। तो भाई काम करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए, बोलो भाई, इंशाल्लाह करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए? करना चाहिए, अपनी जिंदगी में दीन को बाकी रखने के लिए और उम्मत की जिंदगी में दीन को बाकी रखने के लिए एक सादा मेहनत अल्लाह ने मुझे और आपको दी है, सादा मेहनत। एक छोटी सी बात करके बाद, थानवी को जानते हो ना, बहुत बड़े आदमी, दुनिया के बड़े हकीमुल उम्मत। अच्छा, मौलाना हसन में जमात भेजी मेवातियों की, थाना भवन भेजी, थाना भवन भी जमात को। अरे मौलाना साहब, थाना भवन जब जमात गई मस्जिद में, वहाँ थानवी की, तुम क्या कर रहे हो यार, तुमने नया काम कौन सा शुरू किया थाना भवन में आके? अच्छा, मौलाना साहब ने बहुत बड़े आलिम मौलाना जमील अहमद थानवी को साथ में किया कि जमात को देखो जमात करती क्या है, जमात गई गश में, पहले गश में क्या होता, कलमा पढ़ाते थे, कलमा कलमा पढ़ते थे, कलमा सुनते थे, तो कलमा पढ़ा ला इलाह इल्लल्लाह, तो कलमा सुनाया, कलमा पढ़ाया। मौलाना जमील अहमद थानवी साथ में है, कलमा जब जमात गश्त से वापस आई तो कितनों को कलमा याद नहीं था, जब मौलाना साहब की खानकाह में आते थे उनको कलमा याद नहीं था। मौलाना जमील अहमद साहब थानवी जब तशरीफ लाए ना खानकाह में, हजरत के पास, हजरत गजब हो गया कि क्या हुआ भाई, कि हमारे खानकाह में आने वाला मजमा उनको कलमा याद नहीं, आज मुझे पता चला। तो मौलाना थानवी जमात की मुलाकात में गए, मस्जिद में इतने बड़े आलिम है, दीन देखा तो जमात खाना पका रही है। मौलाना थानवी फरमाते हैं, इस पर एक साथी को बुलाकर फरमा, भाई मेरी बीवी बीमार है और मौलाना थानवी ने 5 रुपये जमात को दिए कि इससे आप क्या कर लो, दावत कबूल कर लो। सबसे पहले खाने की दावत मौलाना थानवी ने दी, उस जमाने के 5 रुपये एक आने में पूरे 40 दिन का राशन चलता था, इतनी बड़ी अल्लाह ने बरकत दी। फिर ये फरमाया कि इलियास ने यास को आज से बदल दिया, नामुमकिन को मुमकिन कर दिया, इस मेहनत की वजह से अल्लाह ने पूरे आलम में काम को पहुंचा दिया। आज माशाल्लाह कितने हुफ्फाज़ हैं, कितने उलमा हैं, दुनिया में कितने हाजी हैं, ये काम के सारे बरकात हैं। उसके सबसे यार माशाल्लाह अल्लाह ताला कबूल फरमाए, बोल रही हो करेंगे इंशाल्लाह, अल्लाह का हम तमाम को अमल करने की तौफीक अता फरमाए। اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله ولك الخير كله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين يا الله ہمارے گناہوں کو معاف فرما یا اللہ خطایا سے درگزر فرما یا اللہ سیئات کو حسنات سے مبدل فرما یا اللہ تیرا تعلق ہم سب کو نصیب فرما یا اللہ تیری ذات عالی سے ہونے کا یقین زندگی میں پیدا فرما یا اللہ تو ہم سے راضی ہو جا ہمیں اپنے آپ سے راضی فرما لے یا اللہ تو ہمارا بن جا تو ہمیں اپنا بنا لے یا اللہ پوری امت کی پوری پوری مغفرت فرما پوری امت کی پوری پوری مغفرت فرما امت کی جان کی مال کی عزت کی آبرو کی حفاظت فرما یا اللہ امت کی پریشانی کو دور فرما یا اللہ جتنا مجمع یہاں بیٹھا ہے
अल्लाह उनकी सलाहियतों को दीन और दीन की मेहनत में लगा दे, अल्लाह तुम उनसे काम ले ले, अल्लाह तुम पर खुशी रहमत नाजिल फरमा दे, बरकतों का नुज़ूल फरमा, अल्लाह पूरे आलम में बरकतों का नुज़ूल फरमा, अल्लाह अहले ईमान की हर जगह पर हिफाजत फरमा, अल्लाह अहले ईमान की हर जगह पर हिफाजत फरमा, अल्लाह हक का गलबा फरमा, बातिल को मगलूब फरमा, हक वालों को गलबा फरमा, बातिल को मगलूब फरमा, अल्लाह पूरी दुनिया में दीन की मेहनत को जिंदा फरमा, अल्लाह दुनिया में जहाँ जहाँ लोग परेशान उनकी परेशानियों को दूर फरमा, बेरोजगारों को हकलाल की रोजी नसीब फरमा, बे नमाजों को नमाज के पढ़ने की तौफीक मरहमत फरमा, बे घरों को वेला तो घर दे दे, बे मकानों को मकान दे दे, बे औलादों को औलाद दे दे, अल्लाह उम्मत के बीमारों को शिफाए कामिल दायमा नसीब फरमा, उम्मत की परेशानियों को दूर फरमा, अल्लाह नबी वाला गम हमारी जिंदगी में मुंतकिल फरमा, और दीन की मेहनत को लेकर आलम में चलने फिरने की तौफीक मरहमत फरमा, अल्लाह हमारे कुलूब को बदल दे, हमारे दिल में तेरी मोहब्बत भर दे, तेरे नबी की मोहब्बत भर दे, दीन की अजमत हमारे कुलूब में भर दे, सुन्नतों की अजमत हमारे दिल में भर दे, अल्लाह इस मजमे को तो कबूल फरमा, यानी सोसाइटी की तो खासतौर पर हिफाजत फरमा, हमारे सरखेज की हिफाजत फरमा, हमारे शहर की हिफाजत फरमा, हमारे सूबे की हिफाजत फरमा, हमारे मुल्क की हिफाजत फरमा, अमन अमान का माहौल कायम फरमा, अमन अमान का माहौल कायम फरमा, अमन अमान का माहौल कायम फरमा, खल फसाद इंतशार से अल्लाह मुल्क की पूरी पूरी हिफाजत फरमा, पूरे हालत में मौला फितनों को खत्म फरमा, अमन अमान का माहौल कायम फरमा, तेरे सामने हम सबको झुकने वाला बना दे, तेरी इताअत करने वाला बना दे, हम सबको तेरे हुक्मों का पाबंद बना दे, हमारे जवानों को रातों को रोने वाला बना दे, हमारी बच्चियों को हयादार बना दे, हमारे घर में दीन के माहौल को जिंदा फरमा दे, घर घर में दीन के माहौल को जिंदा फरमा दे, घर घर में दीन के माहौल को जिंदा फरमा दे, ए मेरे अल्लाह तेरे पर नबी सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम और अंबिया और सुलहान जितनी खैर की दुआएं मांगी हैं, हम तेरे सामने खैर का भलाई का सवाल करते हैं, खैर मुकद्दर फरमा, जिन शुरू से इन फितरों से पना मांगी है, हम कयामत तक की फितरों से पना मांगते हैं, ये मौला हमें पना नसीब फरमा, हमारी दुआ को अपने फजल व करम से प्यारे हबीब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम की सकते तुफेद, हम सब गुनहगारों की दुआ को अपनी बारगाह में कबूल फरमा, रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम, व सल्लल्लाहु तआला अला खैरि खल्क़िही मुहम्मद व अला आलिही व सहबिही अजमईन बिरहमतिक या अरहमर राहिमीन।